हेलो हेलो, रंगों से बोलो कला और कहानी। नमस्ते बच्चों, आज हम बनाएंगे ई फॉर एलिफेंट और वो भी कहानी सुनते सुनते। तो चलो शुरू करते हैं। एक जंगल में एक छोटा सा हाथी रहता था। उसका नाम था गोलू। गोलू बहुत प्यारा था, लेकिन थोड़ा सा जिद्दी भी था। गोलू को लगता था कि वो सबसे बड़ा है, इसलिए वो सब कुछ कर सकता है। एक दिन जंगल में बहुत तेज गर्मी पड़ने लगी, नदी सूखने लगी, पेड़ मुरझाने लगे और जानवरों को पानी नहीं मिल पा रहा था। सभी जानवर परेशान हो गए। फिर खरगोश बोला, अगर पानी नहीं मिला तो क्या करेंगे? बंदर बोला, हमें मिलकर कुछ सोचना होगा। गोलू बोला, मैं हाथी हूँ, मैं सब कुछ कर सकता हूँ, मुझे किसी की जरूरत नहीं। ये कहकर गोलू अकेले ही जंगल के अंदर चला गया पानी ढूंढने, लेकिन रास्ते में वो दलदल में फंस गया। उसने जोर जोर से आवाज लगाई, बचाओ बचाओ। आवाज सुनकर चिड़िया ऊपर से आई, बंदर पेड़ से कूदा और खरगोश भी दौड़कर आया। सबने मिलकर एक योजना बनाई। बंदर ने लताएं डाली, हिरण ने जमीन खोदी और सबने मिलकर गोलू को बाहर निकाला। अब गोलू ने कहा, मुझे माफ कर दो दोस्तों, मैं अकेले कुछ नहीं कर सकता। सब जानवर मिलकर आगे चले। थोड़ी दूर पर एक छुपा हुआ झरना मिला, जिसमें साफ पानी बह रहा था। सब बहुत खुश हो गए। गोलू बोला, आज मैंने सीखा है कि साइज से नहीं, समझदारी से काम होता है और मिलजुल कर रहने से हर मुश्किल आसान हो जाती है। सभी जानवर मुस्कुराए और खुशी खुशी रहने लगे। बच्चों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि मिलकर काम करने से बड़ी परेशानी हल हो जाती है। इसलिए हमें हमेशा मिलजुल कर रहना चाहिए। ओके बच्चों, अब हमारी हाथी की ड्राइंग कंप्लीट हो गई है और हमने एक मज़ेदार कहानी भी सुन ली। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ।